बेड़ियान क्या पानी भर रहा है भाई, क्या पानी भर रहा है। हाँ हाँ आकाश जब पानी वो बेड़ियान क्या पानी भर रहा है यार, क्या पानी भर रहा है। ये पानी बड़ा मस्त पानी भर रहा है यार। यो जाने पहली बार देखा होगा इसका बंदा Here I am Neeraj Kumar to show you a fluid. Please watch this. Yo honey sing shoot what you want. यहाँ पे हमारी अब आप देख रहे हैं हाँ सामने ये सामने स्कूल के बच्चे ये सामने स्कूल के बच्चे गाने वाला बना गए यहाँ पे सारे हाँ ये दोनों सारे मोस्टो वांटेड एक ही कार देखिए ये देखिए और मेरी खींचो दादा मेरी खींचो वीडियो बनी और मेरी बना और इधर देखिए स्कूल के बच्चे बरसाती और यहाँ पर देखिए गाड़ियाँ किस तरह से फ्लाईओवर पर निकल रही हैं। बच्चे यहाँ पर मजे ले रहे हैं बरसात का, बच्चे यहाँ पर कूद रहे हैं। सामने नीरज कुमार हमारे रिपोर्टर कर रहे हैं। इधर देखिए और इधर देखिए यमुना अपने पूरे बहाव पर है और यहाँ पर हाई स्पीड में सुनील कुमार हमारे सम्मान में आ गए हैं। ये अपनी बॉडी दिखा रहे हैं। Hi, my name is Sunil and this is Aakash and Neeraj and nakul. And you are seeing the yamuna flooding over the yamuna. जो कि अभी आप देख रहे हैं, अबे इधर तो देख, जो कि अभी आप देख रहे हैं कि यमुना का हाल जो कुछ इस तरह है जैसे अभी पानी ऊपर आने वाले और जैसे ही 1000 लोगों ने एक साथ झाड़ दिया हो इसमें मैंने पानी रिपोर्टर। और जैसा कि आप देख रहे हैं लोग जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर लोग झुकी झोपड़ियों में जाने के लिए बेहाल हो गए हैं। कैमरा घुमाइए जरा, ये देखिए ये लोग बरसात में बाइक लेकर घूम रहे हैं। जूम करिए जरा, देखिए लोग क्या कर रहे हैं, कच्चा पहले घूम रहे हैं रोड पे और एक पे बैठ के हट रहा है बच्चे। और इधर देखिए भारी बरसात, आसमान की तरफ देखिए बादल कितने काले घनोट छाए हुए हैं। यो और ये वो आतंकवादी बता जिस पर मस्जिद में हमला हुआ कैमरा पकड़ गाड़ी आ गई। ये बच्चा फोटो डाल रहे ले जमान दादा ये देखिए यहाँ पर देखिए लोग मछली पकड़ रहे हैं बरसात के पानी में। यहाँ पर खूबी मजे तरीके से लेकर रहे हैं और बरसात के पानी का आनंद ले रहे हैं। और हमारे सम्मान का सुनील कुमार से बात करिए। भाई आपको दिखाते हैं यमुना के सेट पे बैठे हुए 4 लड़के जो करते हुए आपको नजर आएंगे। जरा कैमरामैन उधर कह रही हो रही है ना वाटरफॉल सारे वाटरफॉल है। आप तेरी बहन की मरता हुआ अवसर क्या था हमारे जीवन के लिए सारी प्रकृति को नष्ट कर दिया। बहुत डेंजरस नियम से पूछे डेंजर पीपल लाइफ। आइए हम आपको दिखाते हैं। वो तो अपनी सोच से चलना चाहते हैं, पब्लिक को देख सकते हैं किस तरीके से मजे ले रही है बरसात के मौसम में। बहुत ही अलग मौसम हो चुका है यहाँ पर। पुष्कर यमुना अपने पूरे तरीके से बह रही है। यहाँ पर बहुत ही खतरा बन चुका है नीचे रहने वाले लोगों के लिए। नीचे एमसीडी के कार्यकर्ता काम कर रहे हैं, आप देखना चाहेंगे, हम आपके लिए जूम करके दिखा रहे हैं।
और यहाँ पे हमारा संबंध कहना चाहते हैं। कहिए सुनील। बारिश से कहा बारिश के कारण देख क्या करते हैं साइकिल चलाते हैं किसी ने गाड़ी थोड़े मारे फुटपाथ कुत्ते जा रहे हैं माँ की फुटपाथ खोद रहे हैं ये बहन के सबसे फुटपाथ खोद रहे हैं कि माँ की जो गाने फुटपाथ गिराए हैं बहुत गाने मैं भी अब तू बोलियो बहन को गाने फुटपाथ गिराने अपनी माँ चुकाने में लगे हुए पानी आना अभी इधर मुँह करके बोलो जिंदा इंसानों के लिए जगह नहीं और ये बहन को कवर बना रहे हैं देखो अपनी माँ के सारे पैसा भूख रहे हैं पब्लिक नहीं आ रही पब्लिक नहीं आ पा रही है देखिए हमारा जीवन काल किस तरह आप जानते हैं देखिए सड़क पे दरार पर कभी भी जा सकती है माँ चुराने के लिए फोन की माँ रिपोर्ट